Hello everyone, welcome to Apex Institute of Competitive Exams. In this lecture, we are going to study the geography of India. So before starting the class, let me give you a brief introduction about myself. My name is Agdas Umar and I am currently posted as Revenue Officer in the Department of Land and Land Reforms in Government of West Bengal. I belong to WBCS 2014 batch. So, let's start the class. In the last class, we discussed about what are the major physiographical features of India. So, if you haven't seen my previous video, please see my previous video so that you could get a brief information about what are the major physiographical features of India, where they are situated, and in which states they are situated. So, let us move on to our first physiographical features of India, that is the Northern Mountains. So basically hum log Northern Mountains ko three major parts mein classify karte hain: Trans-Himalayas, the Himalayas and the Eastern Himalayas. हम लोग इसको बाद में मैप देखेंगे, पहले हम लोग देख लेते हैं इसको कितने पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है. ट्रांस हिमालयस को फर्दर थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है. फर्स्ट है द काराकोरम रेंज, ये इंडिया का सबसे नॉर्दर्न मोस्ट रेंज है. सेकंड उसके बाद लद्दाख रेंज एंड द थर्ड वन इज जस्कर रेंज. फिर उसके बाद आता है हिमालयस. हिमालयस भी फर्दर थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है. फर्स्ट है द ग्रेटर हिमालयस जिसका दूसरा नाम है हिमाद्री, देन the middle Himalayas which is also known as Himachal, and last the outer Himalayas which is also or famously known as Shivaliks. And the third part of the Northern Mountains are the Eastern Himalayas, which is situated completely in the northeastern parts of India. So let us see the map where they are situated. As you can see, our first range was Trans-Himalayas are further, what I said, Trans-Himalayas are further subdivided into three parts. Karakoram range, as you can see, it is marked number one over here. Then number two is Ladakh range. It is just south of here, it is number two. And the third one is Zaskar range. It is just after it is just below the Ladakh range. Here you can see it again. Then again, moving on to a second part of the Northern Mountains, that is the Himalayas. As I said, the Himalayas are further subdivided into three parts: Greater Himalayas, Middle Himalayas and Outer Himalayas. So let us see the map. Here it is. The first part is the Greater Himalayas. It starts just as you can see. The starting point is known as over here is Nanga Parbat, and it extends up to the easternmost boundary of India in Arunachal Pradesh. Over here, the last point over here is known as Namcha Barwa. हम लोग इसको डिटेल में भी डिस्कस करेंगे, but पहले एक मैप देखकर एक ब्रीफ आउटलुक आप लोग पता कर लीजिए. Second is Lesser Himalayas. लेसर हिमालयस को हमने क्या कहा था, इट इज ऑल्सो नोन एज हिमाचल. ये जस्ट द साउथ ऑफ ग्रेटर हिमालयस सिचुएटेड है. देखिए, जैसे ग्रेटर हिमालयस जहां से आपका एकदम एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्ट बॉर्डर से स्टार्ट होता है, लेसर हिमालयस और हिमाचल उससे थोड़ा साउथ बट एकदम एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्ट से स्टार्ट नहीं होता है. ये कश्मीर के एक पार्ट से स्टार्ट होता है. ये extend up to Arunachal Pradesh hota hai, but it is not as continuous as the Greater Himalayas or the Himatri. And the third part is the Outer Himalayas, which is also known as Shivaliks. Shivaliks bhi bilkul Lesser Himalayas or Himachal ke tarah hai, which is unlike the Greater Himalayas, because Greater Himalayas was a continuous range of mountain, but Lesser Himalayas or Himachal and Shivaliks are not continuous and they are broken
in some parts. Okay. Moving on to our next part. The eastern. हमने यहाँ क्या कहा था? Himalayas are divided into three parts. What was the third part? The eastern Himalayas. Eastern Himalayas को अब हम लोग मैप में देखते हैं. Eastern Himalayas, which is famously or also known as Purvanchal. Eastern Himalayas को हम लोग further three parts में divide करते हैं. What are the three parts? The first part is Patkaibam. The second part is Naga Hills. The third part is Mizo Hills. देखिए, आपको नाम से ही पता चल जाएगा बेसिकली ये कौन से स्टेट में सिचुएटेड है. फर्स्ट देखिए पटकाईबम, ये आपको नाम से अगर नहीं समझ में आएगा बट आप मैप देखिएगा तो आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि पटकाईबम बिल्कुल अरुणाचल प्रदेश में सिचुएटेड है. देन आप नेक्स्ट आप नाम से अगर देखिएगा नागा हिल्स, ये आपको खुद समझ में आएगा नागा से ये नागालैंड में सिचुएटेड है. एंड द थर्ड पार्ट इज मिजो हिल्स, ये भी आपको नाम से समझ में आ जाएगा कि मिजो हिल्स is situated completely in Mizoram. चलिए अब इसको हर एक mountain range को हम लोग थोड़े detail में देखते हैं. So, तो हम लोग का पहला mountain range जिसको हम लोग detail में discuss करेंगे वो है Karakoram range. Karakoram range जो है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर ये सबसे extreme northern mountain range है इंडिया का. ये सबसे नदन मोस्ट माउंटेन रेंज है इंडिया का. नेक्स्ट इसका जो लेंथ है वो है 400 किलोमीटर. और इसका एवरेज हाइट है 5500 मीटर्स अबव सी लेवल. एंड जो काराकोरम रेंज का जो सबसे हाईएस्ट पीक है वो है माउंट K2. अब आप लोग बताइए K2 का इम्पोर्टेंस क्या है, K2 इतना फेमस माउंटेन रेंज क्यों है और इसका एलिवेशन क्या है. K2 इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि K2 जो है वो है वर्ल्ड का सेकंड हाईएस्ट माउंटेन पीक है और इंडिया का सबसे हाईएस्ट पीक है K2. इसका एलिवेशन है 8611 मीटर्स अबव सी लेवल. काराकोरम रेंज से और भी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जैसे यहाँ पर बहुत सारे ग्लेशियर्स पाए जाते हैं जिसमें से सबसे इम्पोर्टेंट ग्लेशियर है क्या है, सियाचिन ग्लेशियर. नेक्स्ट और कौन कौन से ग्लेशियर्स पाए जाते हैं यहाँ पर, फेटचेंको एंड हिस्पर बियाफो एंड एटसेट्रा, ये सब ग्लेशियर्स भी यहाँ पाए जाते हैं. Now, moving on to the next part. Siachen Glacier से related एक important point क्या है? Siachen Glacier जो है, वो polar regions के बाहर एक सबसे largest glacier है और Siachen Glacier को एक और term भी दिया जाता है, world's highest battlefield. ये term क्यों दिया जाता है? क्योंकि यहाँ पर इंडिया पाकिस्तान के बीच में एक वॉर हुआ था, इसके वजह से सियाचिन ग्लेशियर को ये टर्म दिया जाता है वर्ल्ड्स हाईएस्ट बैटलफील्ड. नाउ मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट माउंटेन रेंज दैट इज लद्दाख रेंज. लद्दाख रेंज एज यू कैन सी इज सिचुएटेड जस्ट बिलो द काराकोरम रेंज. लद्दाख रेंज का जो लेंथ है वो है 350 किलोमीटर और लद्दाख रेंज का एवरेज एलिवेशन है 4000 मीटर्स अबव सी लेवल.
लद्दाख रीजन में एक कोल्ड डेजर्ट भी पाया जाता है, और वहाँ पर एक विलेज है या टाउन आप कह सकते हैं, जिसका नाम है द्रास। ये वर्ल्ड का कोल्डेस्ट विलेज है आउटसाइड पोलर रीजन। एंड एज यू कैन सी इन द मैप ओवर हियर, नंबर 4 मार्किंग किया हुआ है कैलाश रेंज, ये वाला पार्ट कैलाश रेंज। कैलाश रेंज इज जस्ट एन एक्सटेंशन ऑफ लद्दाख रेंज इन द तिब्बत रीजन। थर्ड माउंटेन रेंज है जस्कर रेंज, वो आप देख सकते हैं। जस्कर रेंज जस्ट बिलो लद्दाख रेंज सिचुएटेड है ओवर हियर। एंड अनदर इम्पॉर्टेंट पॉइंट रिलेटेड टू लद्दाख रेंज एंड जस्कर रेंज इज रिवर इंदस फ्लोज बिटवीन द लद्दाख रेंज एंड जस्कर रेंज। यहाँ से रिवर इंदस, कहा रिवर इंदस आप लोग जैसे जानते हैं कि यह तिब्बत के रीजन में माउंट कैलाश रेंज के पास से मानसरोवर लेक से ओरिजिनेट करता है। इंडिया जम्मू एंड कश्मीर एंटर करने के बाद लद्दाख रेंज एंड जस्कर रेंज के बीच से फ्लो करता है, देन इट एंटर्स पाकिस्तान फ्रॉम हियर। ओके, नाउ मूविंग ऑन टू आवर नेक्स्ट पार्ट, दैट इज द ग्रेटर हिमालयस। ग्रेटर हिमालयस को जैसे आपने देखा था, यहां पर हमने एक नाम दिया था ग्रेटर हिमालयस को, दैट वॉज हिमाद्री। ग्रेटर हिमालयस को हम लोग हिमाद्री भी कहते हैं। यहां पर ग्रेटर हिमालयस से रिलेटेड पढ़ने के लिए हम लोगों को बहुत सारा पॉइंट है। सो स्टार्ट करते हैं हम लोग फर्स्ट पॉइंट से, जो है ग्रेटर हिमालयस जो स्टार्ट होता है, वो जो पॉइंट ऑफ स्टार्टिंग है इन द नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट ऑफ इंडिया, वो है नंगा पर्वत। ये नंगा पर्वत से स्टार्ट होकर एंड होता है, इसका जो एंडिंग पॉइंट है उसे हम लोग कहते हैं नामचा बरवा इन अरुणाचल प्रदेश। ग्रेटर हिमालयस में ही वर्ल्ड के जितने भी इम्पोर्टेंट और हाईएस्ट पीक हैं वो सब पाए जाते हैं। और ग्रेटर हिमालयस का जो एवरेज एलिवेशन है वो है 6000 मीटर्स अबव सी लेवल, एंड इसका लेंथ है 2500 मीटर्स। इट इज द मोस्ट कंटिन्यूअस रेंज एंड इट इज ऑलमोस्ट स्नो बाउंड थ्रू फॉर द ऑलमोस्ट होल ऑफ द ईयर। इसमें वर्ल्ड के जो जो हाईएस्ट पीक है वो जो सिचुएटेड हैं, कौन कौन से हैं? माउंट एवरेस्ट, माउंट एवरेस्ट आप लोग सब जानते हैं नेपाल में सिचुएटेड है, वो वर्ल्ड का हाईएस्ट पीक है। आप लोग यहाँ देख सकते हैं नंबर 4 डिनोट किया गया, माउंट एवरेस्ट नेपाल में सिचुएटेड है। नेक्स्ट कंचनजंगा, कंचनजंगा जैसे आप लोग देख सकते हैं यहाँ नंबर 5 से डिनोट किया गया है। कंचनजंगा से इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है कि कंचनजंगा इंडिया का थर्ड हाईएस्ट पीक है एंड द हाईएस्ट पीक ऑफ हिमालयस इन इंडिया। सो बिफोर कंटिन्यूइंग आवर डिस्कशन, लेट मी क्लियर वन पॉइंट कि अभी हमने काराकोरम रेंज में कहा था कि माउंट K2 इज द हाईएस्ट पीक ऑफ इंडिया, बट यहां मैं कह रहा हूं कि कंचनजंगा इज द हाईएस्ट पीक ऑफ हिमालयस इन इंडिया। सो व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन दीज टू K2 जो है वो इंडिया का हाईएस्ट पीक है, बट वो ट्रांस हिमालयस में सिचुएटेड है। और जब हम लोग सिर्फ हिमालयस की बात करेंगे, इधर देखिए K2 जो है वो एक ट्रांस हिमालय का पार्ट है। सो अगर सिर्फ जब हम लोग इंडिया के हाईएस्ट पीक की बात करेंगे तो K2 होगा, लेकिन जब हम लोग कहेंगे कि वो इंडिया का हाईएस्ट पीक इन हिमालय, तो वो होगा कंचनजंगा। और भी बहुत सारे इम्पोर्टेंट पीक्स हैं जो ग्रेटर हिमालयस में सिचुएटेड हैं, जैसे नंगा पर्वत, नामचा बरवा, मकालू, धौलागिरी एंड एटसेट्रा। और यहाँ पर बहुत सारे माउंटेन पासेस भी पाए
पासेस भी पाए जाते हैं, फॉर एग्जाम्पल शिपकीला पास, नाथुला पास, जोजिला पास, बारालाचा पास। सो लेट अस मूव ऑन टू आर नेक्स्ट पार्ट, द लेसर हिमालयाज विच इज ऑल्सो नोन एज हिमाचल। इट स्टार्ट्स फ्रॉम द जम्मू एंड कश्मीर इन द वेस्ट एंड एंड्स इन अरुणाचल प्रदेश इन द ईस्ट, जस्ट बिलो द ग्रेटर हिमालयाज। इसका जो एवरेज ऑल्टीट्यूड है वो वेरी करता है फ्रॉम 1000 मीटर टू 4500 मीटर्स, और इसका एवरेज विथ है 50 किलोमीटर्स। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में ही कहा था कि इट इज नॉट अ कंटिन्यूअस रेंज एज कम्पेयर टू ग्रेटर हिमालयस, ये उतना कंटिन्यूअस रेंज नहीं है और ये कुछ मेजर पार्ट्स में डिवाइडेड है। जैसे इसका इसका थ्री मेजर पार्ट्स है। कौन कौन सा वो थ्री मेजर पार्ट्स है? सबसे पहला पार्ट जो है उसे कहते हैं हम लोग पीर पंजल रेंज। नेक्स्ट जो सेकंड पार्ट में है, सेकंड पार्ट है उसे हम लोग कहते हैं धौलाधार रेंज, एंड द थर्ड वन इज महाभारत रेंज। पीर पंजल रेंज इज सिचुएटेड इन जम्मू एंड कश्मीर, एंड धौलाधार रेंज इज सिचुएटेड इन उत्तराखंड एंड हिमाचल प्रदेश, एंड महाभारत रेंज महाभारत रेंज इज सोलली सिचुएटेड इन नेपाल। इससे रिलेटेड, हिमाचल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ये है कि यहाँ पर बहुत सारे फेमस हिल स्टेशंस, इंडिया के जितने भी फेमस हिल स्टेशंस हैं वो मेजॉरिटी ऑफ देम आर सिचुएटेड इन द हिमाचल। फॉर एग्जाम्पल शिमला, डलहौजी, दार्जिलिंग, मसूरी, नैनीताल, and there is an important place called Dharmashala in Peer Panjal range. Isse related important point kya hai Dharmashala se? Dharmashala is the highest cricket ground in the world. Next, Peer Panjal range ke paas ek important, Himachal, middle Himalayas mein ek important point ye hai ki yahan par bahut sare pasture land situated hai in the southern slopes which is known as Merg in Kashmir, Merg. Kya kaha maine? Some pasture lands are situated in the southern slopes of Himachal, which is also called Merg. For examples, kya kya naam hai? Jaise aapne naam suna hai, Gulmarg, सोनमर्ग, ये सब क्या है? बेसिकली एक पास्चर लैंड है जिनको कश्मीर में मर्ग के नाम से जाना जाता है। उसका एग्जाम्पल्स है कश्मीर में बहुत सारे प्लेसेस जैसे गुलमर्ग, सोनमर्ग, तनमर्ग, और इसे बुग्याल या पायाल कहा जाता है, बुग्याल एंड पायार, प्यार ने पायार इन हिमाचल प्रदेश एंड उत्तराखंड। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में जाते हैं, वो है आउटर हिमालयाज़।
which is also known as shivalics. शिवालिक से रिलेटेड जैसे आप जानते हैं कि आप मैप में ही देख सकते हैं कि शिवालिक इज द सदर्न मोस्ट रेंज ऑफ हिमालयस एंड इट इज द न्यूएस्ट पार्ट ऑफ हिमालयस। इसका ऑल्टीट्यूड भी वेरी करता है फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। एंड जैसे कि मैंने कहा था कि जो मेजर डिफरेंस था ग्रेटर हिमालयस और मिडिल हिमालयस के बीच में कि ग्रेटर हिमालयस एक कंटिन्यूअस चेन ऑफ माउंटेन रेंजेस था but Himachal was not as continuous as the greater Himalayas and it is broken in between. Similarly, the outer Himalayas is also just like the lesser Himalayas or the Himachal. It is also not a continuous chain and it is also broken in some parts. और इसे अलग अलग जगह अलग नाम से जाना जाता है। तो जो जगह में जो जो स्टेट में जो जो रीजन में उसे जो नाम से जाना जाता है वो डिस्कस करने से पहले एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट इससे रिलेटेड ये बताना चाहता हूँ कि जैसे कि आप जानते हैं कि बहुत सारे रिवर्स हिमालयस के ओरिजिन से ओरिजिनेट करने से पहले से भी फ्लो करते थे। सो हिमालयस का ओरिजिनेशन हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है तो उसमें मैं बाद में आऊंगा। पहले आप लोग को ये बता देता हूँ कि जो रिवर्स हिमालय के अपलिफ्ट होने से पहले से फ्लो करते थे उसे हम एंटीसेडेंट रिवर्स कहते हैं और वो रिवर्स पहले से ही फ्लो करते थे बट ग्रेटर हिमालयस एंड लेसर हिमालयस के आने के बाद अच्छा फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी टेल यू दैट कि ग्रेटर एंड लेसर हिमालयस वो अपलिफ्टेड ड्यूरिंग अ सिमिलर पीरियड और लेस जो आउटर हिमालयस एंड शिवालिक्स है वो बहुत समय के बाद अपलिफ्टमेंट हुआ था। सो द रिवर्स स्टार्टेड रनिंग थ्रू द ग्रेटर हिमालयस एंड लेसर हिमालयस बट आफ्टर द अपलिफ्टमेंट ऑफ शिवालिक्स जैसे ही शिवालिक्स का अपलिफ्टमेंट हुआ वो शिवालिक्स जैसे ही अपलिफ्ट हुआ वो यहाँ पर सब रिवर्स को ब्लॉक कर लेता था वो इसको पास होने नहीं देता था। सो वो जो रीजन में एक लेक टाइप का वाटर अक्यूमुलेट हो गया था बट एज यू नो कि वाटर को कभी स्टोर करके रखा नहीं जा सकता है वाटर फाइंड्स इट्स पाथ। तो रिवर्स ने अपना पाथ फिर ढूंढ कर फ्लो करना स्टार्ट कर दिया और जो अक्यूमुलेटेड पाथ था वो जो लेक था वो एक बैरन लैंड एक खाली जगह हो गया। वो वैली को हम लोग दूसरे दूसरे अलग अलग नाम से जानते हैं जैसे इन द वेस्टर्न पार्ट दीज वैलीज आर नोन एज दून्स फॉर एग्जाम्पल देहरादून एंड कोटली दून इन द वेस्ट एंड इन द ईस्ट दे आर नोन एज द्वार्स फॉर एग्जाम्पल हरिद्वार और अलीपुर द्वार एंड शिवालिक्स आर also known by different names in different states jaise Jammu and Kashmir mein shivaliks ko bola jata hai Jammu hills so let me write it clearly shivaliks ko Jammu mein Jammu hills kaha jata hai and in Himachal Pradesh and Uttarakhand Shivaliks ko kaha jata hai Dundhua Hills Next, in Nepal, the Shivaliks are known as Churia Muria Hills.
And lastly, in Arunachal Pradesh, the Shivaliks are known by various names. उसे बहुत अलग अलग नाम से जाना जाता है, जैसे दाफला हिल्स, मीरी हिल्स, देन अभोर हिल्स, अभोर हिल्स और मिशिमी हिल्स। ये था वेरियस नेम्स ऑफ शिवालिक्स। दे आर कॉल्ड बाय जम्मू हिल्स इन जम्मू एंड कश्मीर एंड इन हिमाचल एंड उत्तराखंड दे आर नोन एज दुंधवा हिल्स, देन इन नेपाल दे आर नोन एज चूरिया मुरिया हिल्स एंड इन अरुणाचल प्रदेश दे आर नोन बाय वेरियस नेम्स सच एज दाफला हिल्स, मिरी हिल्स, अबोर हिल्स एंड मिशिमी हिल्स। चलिए, हम लोग ने अब तक नदन माउंटेन्स का दो पार्ट हम लोगों ने अब तक कवर कर लिया है। पहला था ट्रांस हिमालयस, जिसको हम लोग ने फर्दर थ्री पार्ट में डिवाइड करके डिटेल में पढ़ लिया है, काराकोरम रेंज, लद्दाख रेंज एंड जास्कर रेंज। नेक्स्ट हम लोग ने फिर हिमालयस को डिटेल में पढ़ा, जिसको हम लोगों ने फर्दर कुछ पार्ट में डिवाइड किए थे, ग्रेटर हिमालयस जिसे हम लोग हिमाद्री कहते हैं, फिर उसके बाद मिडिल हिमालयस जिसे हिमाचल कहते हैं एंड देन आउटर हिमालयस जिसे हम लोग शिवालिक कहते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट पार्ट में जाते हैं, जो हम लोग का नदन माउंटेन्स का थर्ड पार्ट है, ईस्टर्न हिमालयस। ईस्टर्न हिमालयस, जैसे कि मैंने कहा था, ईस्टर्न हिमालयस को हम लोग ने फिर फर्दर थ्री पार्ट्स में डिवाइड किया है, पटकाईबम, नागा हिल्स एंड मिजो हिल्स। पटकाईबम जो है वो अरुणाचल प्रदेश एंड पटकाईबम स्टैंड्स एज अ बॉर्डर बिटवीन अरुणाचल प्रदेश एंड म्यांमार। As you can see over here, the Patkaibam stands as a border over here between Arunachal Pradesh and Myanmar. Similarly, the Manipuri Hills, the Naga Hills is also in the border between Nagaland and Myanmar. And next part, Mizo Hills, it is also situated as between the border of Mizoram and Arunachal. So basically, ये जो तीन mountain ranges है, ये basically India and Myanmar के बीच में boundary create करता है. And the Patkaibam and the Naga Hills also form the watershed line between India and Myanmar. Purvanchal or the Eastern Himalayas further एक्सटेंड इन टू म्यांमार, एंड ये जब म्यांमार में एक्सटेंड हो जाते हैं तो इनका नाम हो जाता है अराकन योमा। सो दिस इज ऑल फ्रॉम द नदन माउंटेन्स। इन द नेक्स्ट वीडियोज वी विल सी द अदर फिजियोग्राफिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। इफ यू लाइक आवर वीडियो प्लीज लाइक इट, share it with your friends and subscribe to our YouTube channel. If you have any doubts, please you can comment on our comments section and we'll reply back to you. Thank you very much. Thank you for watching.